हेलो दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो, जो हमारा एम्पलीफायर है वो हमारा दोस्तों अभी मैं आपको इसमें प्रॉब्लम दिखाऊंगा। मैंने यहाँ पर तार भी लगा रखे हैं। फिलहाल दोस्तों मैं आपको यहाँ पर प्रॉब्लम दिखाने वाला हूँ, इसमें कैसे क्या दिक्कत है। ठीक है, तो यहाँ दोस्तों अभी सीरीज वाला बल्ब जो जल रहा है वो इस वजह से जल रहा है क्योंकि 200 वाट का जल रहा है। तो अभी मैं उसे बंद करता हूँ, फिलहाल आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो डिस्प्ले में कुछ लिप जिप हो रही है। ठीक है, और आप साउंड भी सुन सकते हो। अभी मैं आपको एक बार दिखाऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो इसमें आपने साउंड तो चेक इसमें सुन लिया होगा। तो इसमें जो साउंड आ रहा है वो टक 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 ऐसे बोल रहा है। ठीक है, तो वो साउंड दोस्तों किस चीज़ का हो सकता है मैं अभी आपको एक बार दिखाता हूँ फाइनली इसे खोल के। और वीडियो को लास्ट तक देखना दोस्तों, तभी अच्छे समझ में आने वाली है। अगर साउंड के साथ ऐसे टक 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 आवाज़ आती है तो ऐसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो बड़ी आसान से। तो अब मैं दोस्तों आपको एक इसमें प्रॉब्लम दिखाऊंगा। सबसे पहले तो जो अलग ही हमें दिख रही है फिजिकली, जो हमें इसमें देखने को मिल रही है वो दोस्तों हमारी रेजिस्टेंस है। ठीक है, अभी मैं फ़िलहाल दिखाना चाहता हूँ कौन से वाली हमारी रेजिस्टेंस है। तो सबसे पहले हमें दोस्तों इसमें रेजिस्टेंस को हमें चेक करना होगा, रेजिस्टेंस हमारी ठीक है या नहीं है। रेजिस्टेंस को कैसे चेक करते हैं वो अभी मैं आपको एक बार दिखाने वाला हूँ कि मल्टीमीटर से मैं आपको दिखाऊंगा इसे रेजिस्टेंस को कैसे कैसे चेक किया जाता है। तो सबसे पहले हमें दोस्तों बोर्ड को फ्री करना होगा, और बोर्ड को फ्री करने के बाद ये हमारे दोस्तों अलग से वायर दे रखा है, इसे काट लेंगे क्योंकि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो या तो यहाँ से हम इसे काट लेंगे और या हम यहाँ से हटा देंगे क्योंकि ये 12 वोल्ट के लिए था, सिलेक्टर से जा रहा था। तो सिलेक्टर का तो दोस्तों अब कुछ काम नहीं रहता, तो हमने इसमें सिलेक्टर में से पहले ही किसी ने हटा रखा है, तो यहाँ पर हम इसे हटा लेते हैं। अब मैं दोस्तों आपको यहाँ पर फाइनली दिखाने वाला हूँ इसे कैसे कैसे चेक किया जाता है हमारी रेजिस्टेंसों को। तो अगर दोस्तों ये वाली आपकी प्रॉब्लम आ रही है कि टक टक आवाज़ आ रही है, तो दोस्तों इस प्रॉब्लम में ये सॉल्व आप कर सकते हो जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो मल्टीमीटर को आपको कंटिन्यूटी पे लगाना है, यानी कि बजर मोड पे। अब हमें चेक करना है, तो यहाँ पर आप चेक देख लीजिए मल्टीमीटर हमारा ठीक है। अब हमें चेक करनी है रेजिस्टेंस वन बाय वन, क्योंकि 4 रेजिस्टेंस है, चारों रेजिस्टेंस को चेक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दूसरी रेजिस्टेंस ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों दूसरी रेजिस्टेंस जो है यहाँ से हमारे हिल रही है, यानी कि इसकी लेग एक तरफ से हमारी टूट चुकी है। तो दोस्तों हमारे इस लेग को हमें यहाँ से हटा के, यानी कि दूसरी रेजिस्टेंस यहाँ पर आप लगा सकते हो। अगर यहाँ पर दोस्तों रिपेयर करने की जगह है, यानी कि रेजिस्टेंस को, तो रेजिस्टेंस की आप ऐसी लेग भी लगा सकते हो। फिलहाल दोस्तों मैं आपको एक बार दिखाऊंगा इसे। तो यहाँ पर आप देख लीजिए तीसरी रेजिस्टेंस को, तीसरी रेजिस्टेंस भी ठीक है, और चौथी रेजिस्टेंस देख लीजिए अभी। तो चौथी रेजिस्टेंस भी दोस्तों ठीक है। हमारी वेव साउंड आनी चाहिए चारों रेजिस्टेंस पे, यानी कि आ रहा है, एक पे नहीं आ रहा क्योंकि उसकी लेग टूटी हुई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों जो लेग टूट रही है वो यहाँ पे हम इसे जोड़ने की कोशिश करेंगे। अगर दोस्तों जुड़ती है तो ठीक है, वरना हम दोस्तों इसमें दूसरी रेजिस्टेंस को लगा देंगे क्योंकि यहाँ पर ये लेग जल्दी से नहीं जुड़ पाती है। तो इस वजह से दोस्तों अभी हम ट्राई करते हैं एक बार, फ़िलहाल आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर हम इसे लगा के अभी आपको फाइनली दिखाते हैं। तो ब्लेड से हल्की सी सफा कर लेंगे क्योंकि यहाँ पर दोस्तों जंग लगा हुआ है। तो यहाँ से हम इसे सफा करके अभी फाइनली मैं आपको दिखाऊंगा। अगर दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना जिससे कि दोस्तों आपको इलेक्ट्रिक से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। तो दोस्तों अभी मैं फ़िलहाल आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ जो कि हमारे दोस्तों लैग है। तो यहाँ पर मैं इसे नीचे की साइड रख लिया है और बोर्ड को, और यहाँ पर दोस्तों वो रिपेयर नहीं हो रही थी, तो मैंने यहाँ पर एक वायर लिया है जो कि हम दोस्तों यहाँ से नीचे की साइड, यानी कि ऊपर की साइड से नीचे की साइड लगाने वाले हैं। तो कुछ इस तरह से अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख लीजिए दोस्तों, इस तरह से कुछ यहाँ पर लगाना है वायर को, और अभी फाइनली मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ हमने इसे लगा दिया है वायर को, और ये हमारा दोस्तों रेजिस्टेंस का है। तो रेजिस्टेंस की दूसरी लेग का, जहाँ पर हमारे दोस्तों 2 रेजिस्टेंस लगी होती है। तो यहाँ पर हमने इसे लगाने के बाद अभी आपको फाइनली चेक कराएंगे इसकी, यानी कि इसे खोल या चला के। ठीक है, अभी बोर्ड में लगाऊंगा अभी फ़िलहाल इसका प्लग को, और आपको चेक कराने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व होती है तो ठीक है, वरना आपको यहाँ पर चेक करने हैं इसके दोनों तरफ 12 वोल्ट। यहाँ पर हमारे दोस्तों इसके 12 वोल्ट आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो फिलहाल दोस्तों बोर्ड को ऐसे ही रखेंगे और फिलहाल हम यहाँ पर चेक करेंगे। तो यहाँ से इसकी जो लेग थी वो हटा के बिल्कुल फाइनली अभी आपको चेक कराने हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए बोर्ड हमने रख दिया। तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, हमने इसकी वायरिंग भी आपको दिखा रखी है कि इसकी वायरिंग कैसे की जाती है। तो फाइनली मैं आपको एक बार दिखाता हूँ इसे चला के एम्पलीफायर को।
और यहाँ पर आप देख लीजिए अभी हमारा 200 सीरीज वाला बल्ब जल रहा है। इस वजह से जल रहा है क्योंकि हमारा 200 वाट का दूसरी तरफ लगा हुआ है। तो फिलहाल मैं आपको दोस्तों इसे चला के अभी दिखाने वाला हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा दोस्तों चल तो चुका है। अभी फ़िलहाल मैं आपको यहाँ पर इसे बिल्कुल फाइनली दोबारा से दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर हमारे दोस्तों ये जो है हमारा एम्पलीफायर, यहाँ पर हमारा दोस्तों बिल्कुल अच्छे तरीके से चल चुका है। तो अब दोस्तों हमें इसकी ऑडियो चेक करनी है। तो ऑडियो मैं आपको एक बार दिखाऊंगा इसे कैसे यहाँ पर दोस्तों अभी ठीक हुई है या नहीं हुई है। वैसे तो दोस्तों ये इसका रेजिस्टेंस का तो फॉल्ट नहीं है। अभी फ़िलहाल मैं आपको इसके स्पीकर के वायर यहाँ पर लगा के दिखा देता हूँ। तो पहले हम इसके स्पीकर के वायर लगा देते हैं और फाइनली आपको चेक कराते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए मैंने लगा दिए हैं स्पीकर के वायर। तो अभी भी दोस्तों वही प्रॉब्लम है, टक टक ऐसी आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों उसमें क्या दिक्कत हो सकती है, साउंड के साथ हमारे दोस्तों ये टक टक आवाज़ नहीं आनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों कुछ प्रॉब्लम है हमारे। तो हमें दोस्तों क्या चेक करना है, अब मैं आपको जो मैंने आपको बताया था 12 वोल्ट, तो 12 वोल्ट चेक करने हैं हमारे फ़िलहाल आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो 12 वोल्ट को कैसे चेक करेंगे वो अभी मैं फाइनली आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर दोस्तों एक जो हमारे दोस्तों 12 वोल्ट के लिए लगा रहता है जेनर डायोड, तो जेनर डायोड को चेक करना है और फिलहाल हमें वहाँ पे उसे चेक करना है कि हमारा ख़राब तो नहीं है। तो सबसे पहले दोस्तों हमें 12 वोल्ट चेक करेंगे जो जेनर डायोड है। तो जेनर डायोड पर कैसे चेक करेंगे अभी मैं फ़िलहाल आपको दिखाता हूँ। तो हमें जेनर डायोड को भी चेक करना है कि हमारा दोस्तों ख़राब तो नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों हमें जेनर डायोड को चेक करना होगा और इसे चेक करना होगा कि हमारा दोस्तों शॉर्ट तो नहीं हुआ है। तो शॉर्ट होने पे दोस्तों हमारा व्यू साउंड बोलना चाहिए, ये अलग चैनल है और ये वाला अलग चैनल है। तो हमारे दोस्तों 2 चैनल होते हैं। तो फिलहाल मैं आपको इसमें जो हमारा 12 वोल्ट से चलते हैं दोनों चैनल, तो यहाँ पर दोस्तों एक जेनर डायोड लगा होता है। तो यहाँ पर दोस्तों जेनर डायोड को हमें यहाँ पर निकाल देना है और निकालने के बाद दोस्तों अभी फ़िलहाल हम आपको एक बार दिखाते हैं। ठीक है, इसके मल्टीमीटर से चेक करा के। तो सबसे पहले हमें दोस्तों मल्टीमीटर से चेक कराना होगा, क्योंकि आपको संतुष्टि के लिए इसमें चेक करा देते हैं। तो यहाँ पर आप देख लीजिए मल्टीमीटर ठीक है, हमें जेनर डायोड को चेक करना है बोर्ड में लगे हुए। तो यहाँ पर दोस्तों वेव साउंड अभी बोल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों वेव साउंड जो है हमारा अभी फ़िलहाल बोल रहा है। तो यानी कि हमारा दोस्तों जेनर डायोड जो है हमारा वो ख़राब है। तो मैं एक बार आपको फिर से दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख लीजिए जेनर डायोड हमारा दोस्तों शॉर्ट है, यानी कि हमारा अगर ये वाली आवाज़ आती है टक टक ऐसी, तो दोस्तों हमारा उसमें 100% या तो 12 वोल्ट की कमी है या आपकी यहाँ पर जेनर डायोड हमारा ख़राब हो चुका है या कोई सा वायर यहाँ पर हमारा हट चुका है या प्रिंट टूट चुका है। तो हमें दोस्तों ऐसे चेक करना होगा जैसे हम आपको एक बार दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख लीजिए दोनों तरफ से हमने इसमें चेक कर लिया है पलट के भी प्रोब को। तो यहाँ पर दोस्तों जब भी शॉर्टिंग दिखा रहा है, शॉर्टिंग ऐसे भी हो सकता है कि बोर्ड में दिखा रहा हो बाहर निकल के नहीं दिखाता है। तो यहाँ पर ऐसे ही हमें अब चेक करना है इसे बाहर निकालने के बाद। तो दोस्तों दोनों तरफ से हमें चेक कर लेना है कि हमारा दोस्तों ख़राब तो नहीं है। ठीक है, पहले तो आपने बोर्ड में लगा के चेक करना है। फिर अगर आपने वहाँ पर चेक कर रखा है फिर भी हमारा दोस्तों शॉर्टिंग बोल रहा है, तो आपको दोस्तों इसे जेनर डायोड को बाहर निकाल लेना है इसके पीसीबी में से। ठीक है, आपको सोल्डिंग डिसोल्डिंग हटा के, यानी कि इसके यहाँ पर दोस्तों इसे हटाने के बाद निकाल के पूरा जेनर डायोड को, और यहाँ पर दोनों तरफ से चेक करना है कि शॉर्ट तो नहीं है। अगर हमारा दोस्तों शॉर्ट नहीं होता है तो एक तरफ हमारी रीडिंग आनी चाहिए और एक तरफ यहाँ पर नहीं आनी चाहिए। तो वो भी मैं आपको एक बार दिखाता हूँ कैसे आपको चेक करना चाहिए। तो फिलहाल दोस्तों मैं अभी चिमटी की सहायता से या ब्लेड की सहायता से इसे जेनर डायोड को निकाल लेता हूँ। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि तभी अच्छे समझ में आएगी जब मैं आपको दोस्तों दिखाऊंगा, और फिर इसमें कोई इशू भी नहीं होगा कि आप यहाँ पर कैसे कैसे चेक कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर फाइनली वैसे मैंने सब चीज़ के ऊपर इसके अब वीडियो बना दी है कि अगर दोस्तों ये नहीं चलता है या वन साइड नहीं चलती है तो क्या चेक करना चाहिए। तो फिलहाल दोस्तों मैं आपको वही दिखा रहा हूँ। अगर दोस्तों यहाँ पर 12 वोल्ट नहीं आती है तो ये वाली प्रॉब्लम आपकी बन जाती है। तो फिलहाल दोस्तों मैं जेनर डायोड को निकाल लिया है, यानी कि यहाँ पर दोस्तों हमारा 12 वोल्ट का जेनर डायोड लगा रहता है। तो यहाँ पर आप कुछ देख लीजिए इस तरह का होता है ये रेड में। ठीक है, और जो ब्लैक वाली पट्टी होती है वो हमारे दोस्तों ये हमारी रहती है प्लस का। अब हमें दोस्तों मल्टीमीटर में चेक करना है। मल्टीमीटर में आप देख लीजिए शॉर्टिंग दिखा रहा है। ठीक है, अब मैं वही चेक कराता हूँ आपको।
तो यहाँ पर आप देख लीजिए अभी भी शॉर्टिंग दिखा रहा है, यानी कि फुल शॉर्ट है। हमने दोनों तरफ से इसे पलट के देख लिया है हमारे दोस्तों, दोनों तरफ से ये हमारा शॉर्ट है। अब वो आप देख लीजिए इस वाले को, तो जो ये नया है एक तरफ आ रही है और एक तरफ नहीं आ रही है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ पर आप देख लीजिए एक तरफ नहीं आएगी और एक तरफ आएगी, ठीक है। तो एक तरफ नहीं आ रही थी और एक तरफ आ रही थी, यानी कि एक तरफ तो आ चुकी है और एक तरफ नहीं है, तो यानी कि डायोड हमारा ठीक है। अब हमें दोस्तों ऐसे इसे चेक, यहाँ पर जो हमने पुराना निकाला था ऐसे उसे चेक किया था, तो उसमें दोस्तों शॉर्टिंग दिखा रहा था। तो फिलहाल दोस्तों हम इसे लगा लेते हैं। अभी हम आपको एक बार फाइनली दिखाते हैं इसे लगा के, और 12 वोल्ट भी चेक करेंगे यहाँ पर हमारी प्रेजेंट है या नहीं है। तो फिलहाल दोस्तों इसी वजह से हमारे दोस्तों 12 वोल्ट नहीं आते हैं, तो यहाँ पर आप ऐसे ठीक कर सकते हो जैसे हमने आपको बताया। तो फिलहाल इसकी सोल्डिंग करके अभी फाइनली आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए सोल्डिंग हो चुकी है अच्छी तरीके से। तो इसे दूसरी लैग को भी काट लेंगे, क्योंकि फालतू की है तो नीचे हमारा दोस्तों शॉर्ट कर सकता है बॉडी में। तो फाइनली हमने दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरह से लगा दिया है। तो अब मैं आपको एक बार इसे चला के आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों अभी मैं आपको जैसे मैंने पहले दिखाया था ऐसे ही आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर आ रही है आवाज़ या नहीं आ रही है। तो सबसे पहले हमें दोस्तों इसे बोर्ड को यहाँ पर सेट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बोर्ड हमारा सेट हो चुका है। तो अब फाइनली मैं आपको एक बार दिखाता हूँ इसे बोर्ड में लगा के प्लग को, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर हमने बोर्ड में लगा दिया है। तो फाइनली अभी मैं आपको एक बार दिखाता हूँ इसे चलाने के बाद। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों हमारा बिल्कुल अब यहाँ पर चल चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो डिस्प्ले भी जो है वो लिप जिप नहीं कर रही है अभी फ़िलहाल। तो मैं वही अभी चेक कराऊंगा इसे, ठीक है। अभी मैं आपको साउंड चेक करा देता हूँ इसका। जो टक टक बोल रहा था अब नहीं बोल रहा है। तो फिलहाल आप देख लीजिए दोस्तों अब बिल्कुल भी नहीं बोल रहा है। जो हमारे दोस्तों साउंड बोल रहा था टक टक आवाज़ आ रही थी बिगर बात की, तो वो नहीं आ रहा है। तो आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।